तो गाइस आज आपको काउंट करना है ज़ॉम्बी वर्ड्स। यहाँ काफी वर्ड्स है लेकिन सिर्फ आपको रेड वाली वर्ड बताना है, वो भी सिर्फ 4 सेकंड्स में। सिर्फ करेक्ट आंसर 8 वाले ही लाइक का बटन दबाएंगे। तो गाइस अब चलते हैं मीडियम लेवल। यहाँ आपके पास टाइम थोड़ा कम है, तो काउंट करके बताइए कि स्काई ब्लू वर्ड्स कितनी है, वो भी सिर्फ 3 सेकंड्स में। सब्सक्राइब का बटन सिर्फ वही लोग दबाएंगे जिनका आंसर 7 था, कोई भी चीटिंग नहीं करेगा। तो अब चलते हैं हार्ड लेवल पे। तीनों आंसर देने वाला काफी जीनियस है, तो कमेंट में आंसर देके बताइए ग्रीन वाली वर्ड्स कितनी थी।